कितना टाइम हो गया, इसे चेंज क्यों नहीं कर लेते? इसकी चलने की पे लिमिट होती है, उसके बाद ये भी खराब हो जाएगा। अरे हो जाएगा यार ठीक। कैसे हो जाएगा ठीक? सुबह से लेके बैठे हो, आज ठीक हो जाएगा, कल वापस से खराब हो जाएगा। क्या शांति तो बनाए रख। नहीं रहती है मुझे शांति इतनी गर्मी में। मुझे एसी चाहिए, अब कैसे भी लेके आओ। हेलो, मैं कुछ नहीं जानता, मुझे एसी चाहिए, कल तक एसी लग जाना चाहिए। मैंने आपको पहले भी कहा था, मैं नहीं चाहता मेरी बिना एसी के सोए। कल तक घर पे एसी आ जाना चाहिए। किसका फोन था? पापा का। अरे बाप रे। अब मेरे लिए पापा से भी लड़ लिए। तेरे पापा का।